शुक्रवार 6 सितंबर 2024 को डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर कामठी रोड नागपुर में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर संशोधन व प्रशिक्षण संस्था भारती पुणे के सौजन्य से विद्यार्थियों को बांटा गया प्रमाण पत्र और साथ ही साथ श्री रविंद्र साठे जी सभापति राज्य मंत्री दर्जा महाराष्ट्र राज्य खादी व ग्रामोद्योग मंड सभापति राज्य मंत्री दर्जा ने दिया विद्यार्थियों को मार्गदर्शन सर जो आज तो जो प्रोग्राम हुआ जो सर्टिफिकेट ऑन किया गया तो आप मुझे ये बता सकते हैं कि जो आपने बताया कि पी एम ई जी लोन होते हैं तो उस तरीके उसका किस तरीके से तो फायदा उठा सकते उसको अप्लाई करने के लिए स्टूडेंट को क्या करना पड़ेगा नहीं एक तो आज यहाँ नागपुर में डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर इंटरनेशनल सेंटर में यहाँ महाराष्ट्र राज्य खादी बोर्ड और बार्टी बाबा साहेब आम्बेडकर संशोधन एवं प्रशिक्षण संस्था जो है ये दोनों संस्था के तहत एक कार्यक्रम हुआ था पार्टी के अंतर्गत अलग अलग, अलग प्रकार के प्रशिक्षण दिए जाते हैं कौशल्य प्रशिक्षण के तो जिन छात्रों ने ये प्रशिक्षण पाया उनके लिए प्रमाण पत्र वितरण का एक कार्यक्रम था जैसे महाराष्ट्र खादी बोर्ड और बार्टी इन दोनों संस्थाओं के बीच मराठी में सामंजस्य करार एमओयू के अंडरस्टैंडिंग लिए विशेष रूप से ये प्रशिक्षण दिए जाते और ऐसे लोगों ने ऐसे छात्रों ने जो प्रशिक्षण पाया उनके लिए योजनाओं की विविध प्रकार की योजनाओं की जानकारी देना ये आज का उद्देश्य था कि आगे जाकर वो अपने बलभूते पर स्वयं रोजगार स्वयं करे और अन्य दो लोगों का भी रोजगार उनको उस योजना से उपलब्ध करावे इसके लिए आज का यह कार्यक्रम था जैसे प्रधानमंत्री रोजगार निर्मित कार्यक्रम है मुख्यमंत्री रोजगार निर्मित कार्यक्रम है हमारी शहर की मद केंद्र योजना है और प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना है ऐसे चार योजनाओं की जानकारी आज दी गई So, जी जिन छात्रों ने यह प्रशिक्षण पाया है उनके लिए यह विशेष रूप से जानकारी देने का यह प्रयास था तो ये प्रधानमंत्री रोजगार निर्मित कार्यक्रम है और मुख्यमंत्री रोजगार निर्मित कार्यक्रम है इन दोनों योजना में जिसके अठारह साल पूरे हुए तो उनके लिए पचास लाख तक ये सरकार उसको कर्जा उपलब्ध कराती है और जो अनुसूचित जाति के हमारे छात्र है जो युवा है उनके लिए उसमें पैंतीस परसेंट ये सब्सिडी दी जाती है तो अनेक प्रकार के छोटे छोटे उद्योग अनेक प्रकार के छोटे छोटे स्टार्टअप इनके माध्यम से ये इस कर्जे के माध्यम से युवा लोग ये अपना अपना व्यवसाय खुला सकते हैं, अपना अपना व्यवसाय ये शुरू कर सकते हैं और इसके आधार पर स्वयं रोजगार यानी खुद की आर्थिक उन्नति वो कर सकते हैं नौकरी करने की जरूरत नहीं आज का जो जमाना है वो जमाना सबको सबके लिए तो सरकार नौकरी नहीं दे सकती क्योंकि तो हमारी देश की आबादी बहुत है इसके लिए जितने भी युवा अपने बलबूते पर खड़े होंगे स्वयं रोजगार करेंगे अपने स्वावल स्वावलंबी होंगे तो देश आगे बढ़ेगा आत्मनिर्भर होगा इसके लिए अधिकाधिक युवाओं ने इसका लाभ लेना ये आवश्यक माना बार्टी ने और खादी बोर्ड ने और इसके लिए अलग अलग प्रकार के प्रशिक्षण शुरू हुए जैसे ईडीपी है कंप्यूटर ट्रेडिंग है गारमेंट निर्माण कैसा करना कपड़ों की निर्मित कैसे करना रेडीमेड गारमेंट्स ये एक व्यवसाय है बाद में डिजिटल मार्केटिंग है ऐसे तीन प्रकार के ट्रेड इनके ऊपर ये प्रशिक्षण हुआ और उसके बाद जो छात्र उसमें सफल हुए उनके लिए आज का कार्यक्रम का था और उसमें योजनाओं की जानकारी भी दी गई निर्माण तो उसके लिए हुआ है हाँ, पीढ़ी है और अभी तक यहाँ की कंडीशन में कितने मैं तो अभी तीन बैचेस उसकी हुई है और मेरे हिसाब से हर एक बैच तीस छात्रों की होती है तो डेढ़ सौ लोगों ने आज तक ये प्रशिक्षण दिया है अभी इस गत तो तीन महीने आज डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर संशोधन प्रशिक्षण संस्था पार्टी पुणे आदि ग्रामोद्योग मंडल संयुक्त विद्यमान नागपुर यह आ, एक विचारण्याचा कार्यक्रम या ठिकाणी पार पडला त्या कार्यक्रमात खाडी महामंडळाचे अध्यक्ष श्री रवींद्र सर राज्यमंत्री हे या ठिकाणी प्रमुख अध्यक्ष म्हणून या ठिकाणी उपस्थित होते बार्टीच्या माध्यमातून राज्यातील छत्तीस जिल्ह्यातील अनुसूचित जातीतील सर्व तालुक्यातील मुला मुलींना स्किलच्या बाबतीमध्ये प्रशिक्षण दिलं जातं या माध्यमातून संपूर्ण राज्यातील अनुसूचित जातीतील जा, जा. जी मुला मुली आहेत त्यांना राज्यस्तरीय किंवा मोठ्या मोठ्या दर्जा प्राप्त झालेल्या संस्थांच्या माध्यमातून त्यांना स्किलच ट्रेनिंग दिलं जात आहे त्याच्यामध्ये टाटा स्क्राई इंडो जर्मन टूल्स त्याच्यानंतर इंडिया स्किल्स लिमिटेड अशा वेगवेगळ्या माध्यमातून त्याप्रधी ट्रेनिंग दिलं जातात स्किलच्या माध्यमातून त्यांनी स्वतःचा व्यवसाय किंवा त्यांना नोकरी प्राप्त व्हावी हा त्याच्या माझा मेन उद्देश आहे या बाबतीमध्ये महाराष्ट्र शासनाच्या माध्यमातून त्या मुलांना इतर जिल्ह्यातून जर त्या ठिकाणी येत असेल तर त्याला सहा हजार रुपये स्टापन त्या ठिकाणी काही संस्था अशा आहेत की त्यांना आपण संपूर्ण त्या कॉस्ट माध्यमातून दिली जाते त्याच्यामध्ये इंडो जर्मल टूर्स आणि इतर वेगवेगळ्या संस्था आहेत आता इथून पुढच्या कार्यक्रमामध्ये आम्ही संपूर्ण राज्यातील सर्व जिल्ह्यामध्ये अधिक आम्ही जसा पण आहे सर्व जिल्ह्यामध्ये आमचं देण्याचं प्लॅनिंग आहे

आमचे बाटीचे जे महासंचालक आहेत सुनील वाडे यांच्या मार्गदर्शनाखाली मी अनिल कारा स्किल विभागाचा आहे उपजिल्हाधिकारी आहे यांच्या आणि बाकीचे आमचे विभाग प्रमुख आहेत त्यांच्या माध्यमातून बाटीचं कामकाज चालतं बाटीच्या माध्यमातून शिष्यवृत्ती योजना आहे त्याच्यानंतर स्किल आहे त्याच्यामध्ये जात पडतानी प्रमाणपत्राच्या माध्यमातून एक विभाग काम करतो त्याच्यामध्ये छत्तीस जिल्ह्यामध्ये प्रत्येक जिल्ह्यामध्ये सीविसी कमिटी आहे कास्ट व्हॅलिडिटी समिती त्यांच्या माध्यमातून ओबीसी एस सी आणि एन टी डी ह्या सर्व लोकांना जातीचं प्रमाणपत्र बहाल केलं जातं